सबसे पहले जिस शहर का रुख करेंगे, आपको बताएं कि इस वक्त सैलाब की सूरत हाल है और हर जगह सैलाब के हवाले से इमदादी काम और इसके साथ साथ इमदादी कैंप्स लगाए जा रहे हैं ताकि सैलाब मुतासरीन के हवाले से तमाम तर मुश्किलात का बेहतरीन तौर पर हल ढूंढा जाए। इस वक्त महकमा सेहत और इसके साथ साथ प्रोविजनल एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर की जानिब से सैलाब और बारिशों से मुतासरीन के लिए मोहल्ला गरीब आबाद एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया है। इस कैंप में माहिर डॉक्टरों ने मरीजों का मुआयना किया और उन्हें मुफ्त अद्वियात फराहम की। कैंप में मलेरिया, हैज़ा, जल्दी बीमारियों में मुब्तला मरीजों की बड़ी तादाद मौजूद थी। हरनाई और गिरडनवाह में 43 फ्री मेडिकल कैंप्स का इनेकाद भी किया गया है, जिसमें मरीजों के इलाज के साथ साथ मुफ्त अद्वियात और मलेरिया के टेस्ट किए जा रहे हैं।